अस्सलाम वालेकुम एवरीवन एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज हम बच्चों के साथ फेल्डबर्ग की तरफ आए हुए हैं कि इनके साथ यहाँ थोड़ा टाइम स्पेंड करें। तो ये आते ही मसले जो है तो शुरू हो गए। आदम स्टॉप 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 एज यूजुअल। वागन को सेट करने में टाइम लगता है। Deine Hola is zu Hause Adam, okay? और ये अभी हम नीचे जा रहे हैं फॉरेस्ट की तरफ। ऊपर फेल्डबर्ग में बहुत ज़्यादा धूप थी और आज गर्मी भी ज़्यादा है, तो हमने सोचा कि चले थोड़ा सा ना फॉरेस्ट में टाइम स्पेंड करते हैं, तो इसलिए हम दोबारा नीचे की तरफ थोड़ा जा रहे हैं। अभी हम जा रहे हैं फॉरेस्ट साइड पर, क्योंकि वहाँ पे मुझे तो बड़ा सुकून मिलता है। बच्चे भी अपना काफ़ी रिलैक्स टाइम गुजार लेते हैं। तो अभी हम फॉरेस्ट साइड पर जा रहे हैं। इसको क्लाइना फेल्डबर्ग भी बोलते हैं। जो मेन फेल्डबर्ग है वो थोड़ा ऊपर है, अभी नीचे है फॉरेस्ट में। तो यहाँ पे हम एक अच्छी सी जगह ढूंढते तो वहाँ पर बैठेंगे और अपना थोड़ा अच्छे से टाइम स्पेंड करेंगे। ऐसे आप देख सकते हैं कितने मज़े की जगह है, मुझे तो बहुत ही अच्छी लगती है। तो अभी हम फ़िलहाल आगे ही जा रहे हैं, जहाँ पर कोई अच्छी सी जगह प्लेन सी जगह मिलती है तो फिर हम वहाँ पर बैठ जाएंगे। और आदम अपनी कार्यशाला में बिजी है फुल टाइम। Ja. Oh, du musst vorsichtig, ja? Ja? Was ist passiert? और अभी हम बच्चों के साथ हैं। ज़ीशान जैन के साथ है क्योंकि वो छोटा है, तो हेलो, तो हम थोड़ा सा हाइकिंग कर रहे हैं और थोड़े से फूल भी हमने लिए हैं यहाँ से। बड़े मज़े की जगह है और आगे चलकर देखते हैं, शायद हमें कुछ और खूबसूरत से फूल मिल जाए। हमें कुछ चाहिए थे। यहाँ से रास्ता है। Guck, Anabia, ich habe was gesehen. Adam, komm, ich zeig dir was. Hm? Ja. Aua. Komm, komm, du schaffst das. Leg Seite schon und die Hotte schon, ja, genau. Ja. Come on. वाकई बड़ा अच्छा लगता है। जैसे आप थोड़ा सा टाइम नेचर में भी स्पेंड करते हो। थैंक यू बेटा। आदम नाइन वाइट, आदम वाइट। Go Adam, go. Go Adam, go. वाओ, कितनी खामोशी। Mama, gut, dass du mir den Weg frei machst. Jetzt ja. Und wo gehen wir jetzt? Wo denn? हाँ वाकई ये लकड़ी से बिल्कुल लग रहा है ना कि ये कोई परिंदा है। Hallo. Quick, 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 quick. माशाल्लाह से ज़ैन 5 मंथ्स का हो चुका है, तो मैंने सोचा चले यहाँ नेचर में ही इसकी थोड़ी सी फ़ोटोशूट करा लेते हैं। तो ये थोड़ी सी सेटिंग मैंने खुद की है यहाँ पर।
की अभी हम वापस जा रहे हैं घर। हमने तकरीबन 4 घंटे गुजारे और काफ़ी अच्छा लगा नेचर के करीब। थोड़ी सी फ़ोटोशूट भी की हमने बेबी जैन की और अभी वापस घर, क्योंकि आज पता नहीं गर्मी बहुत ज़्यादा है और बच्चे भी काफ़ी थके हुए, तो अभी वापस घर जा रहे हैं। आई होप कि आपको अच्छा लगा होगा। ये बस एक रैंडम सी व्लॉग थी जो मैंने बना दी। मेरा कोई इरादा था नहीं, लेकिन सोचा चले शेयर कर दें फ्रेंड्स के साथ। थैंक यू एवरीवन फॉर वॉचिंग। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।